How all are you? Good morning. Welcome to the channel Study with द्रौपदी मैम। बच्चों, आज हम क्लास फर्स्ट स्टैंडर्ड का चैप्टर फर्स्ट पढ़ाने जा रहे हैं। द नेम ऑफ द चैप्टर इज साउंड ऑफ वॉवेल ए। बच्चों, क्या आप सभी जानते हैं कि वॉवेल किसे बोलते हैं? अच्छा, ये बताइए अल्फ़ाबेट कितने होते हैं? काव्या, आप आंसर दीजिए, कितने अल्फ़ाबेट होते हैं? 26। यस, वेरी गुड, शी इज़ इंटेलिजेंट। वावेल जो है 5 होते हैं। कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ एंड यू। ओके, इसके अलावा जो 26 लेटर्स होते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं। तो आज आपके इस फर्स्ट चैप्टर में साउंड ऑफ वावेल ए में ये बताया गया है कि ए के साउंड के साथ किस तरह से प्रोनाउंस किया जाता है। तो आइए देखते हैं साउंड ऑफ ए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, फर्स्ट में फिगर बना हुआ है कैप का, CAP। कैप मीन्स, बताओ बच्चों, कैप मीन्स टोपी। आप ऐसे मेरे साथ लिखिए और प्रोनाउंस कीजिए CAP। कैप मीन्स टोपी। सेकंड देखिए, लिखा है BAG, बैग। बैग मीन्स बस्ता। आप जब स्कूल जाते हैं तो बैग लेकर जाते हैं ना, वही बना हुआ है यहाँ पर। तो फर्स्ट वाला लर्न कीजिए, CAP, कैप। कैप मीन्स टोपी। सेकंड देखिए, BAG, बैग। बैग मीन्स बस्ता। अब यहाँ देखिए टाइप लिखा है, TAP, टाइप। टाइप मीन्स, बताओ अवनी, टाइप मीन्स नल। ओके, VASE, वैस। वैस मीन्स, बताओ आराध्या, वैस मीन्स गुलदस्ता। कैसे लिखेंगे गुलदस्ता? आप मेरे साथ लिखिए, गुलदस्ता। ओके, अब नेक्स्ट फिगर देखिए, LAMP, लैम्प। लैम्प मीन्स लैम्प। लैम्प। ओके, नेक्स्ट देखिए, ANT, एंट। एंट मीन्स, बताओ जल्दी बताओ, एंट मीन्स चींटी। APPLE, एप्पल। एप्पल मीन्स सेब। आप मेरे साथ लिखिए, एप्पल मीन्स सेब। ओके, CANDLE, कैंडल। कैंडल मीन्स मोमबत्ती। मोमबत्ती। चलिए एक बार रिवीजन करते हैं सारे वर्ड मीनिंग को। CAP, कैप। कैप मीन्स टोपी। BAG, बैग। बैग मीन्स बस्ता। TAP, टैप। टैप मीन्स, जल्दी बताओ, नल। VASE, वैस। वैस मीन्स गुलदस्ता। ओके, LAMP, लैम्प। लैम्प मीन्स लैम्प। ANT, एंट। एंट मीन्स चींटी।
APPLE, apple. Apple means सेब. CANDLE, candle. Candle means मोमबत्ती. रीड अलाउड एंड राइट, आप इसे मेरे साथ जोर जोर से बोलेंगे और अपनी कॉपी में लिखेंगे भी. ओके, देखिए लिखा है MAN, मैन. मैन मीन्स, बताओ जल्दी. मैन मीन्स आदमी. आदमी. JAM, जैम. जैम मीन्स मुरब्बा. जैम मीन्स मुरब्बा. AXE, एक्स मीन्स कुल्हाड़ी. कुल्हाड़ी. LAP, लैप. लैप मीन्स गोद. LAP, लैप. लैप मीन्स गोद. CAN, कैन. कैन मीन्स सकना. सकना. BAT, बैट. बैट मीन्स बल्ला. चलिए एक बार रिपीट करते हैं. MAN, मैन. मैन मीन्स आदमी. JAM, जैम. जैम मीन्स मुरब्बा. AXE, एक्स मीन्स कुल्हाड़ी. LAP, लैप. लैप मीन्स गोद. CAN, कैन. कैन मीन्स सकना. BAT, बैट. बैट मीन्स बल्ला. तो बच्चों, आज हम लोगों ने यहाँ तक वर्ड मीनिंग कंप्लीट किया है. अब आपका होमवर्क है कि आप अपनी कॉपी में जिस तरह से ये वर्ड मीनिंग लिखा हुआ है उस तरह से आप वर्ड भी लिखेंगे और उसकी मीनिंग भी लिखेंगे. और साथ में गार्जियन से रिक्वेस्ट है कि आप अपने बच्चों को इस वीडियो को बार बार दिखाएं और उनसे प्रोनाउंस कराएं. और बच्चों, एक व्हाट्सएप ग्रुप बना है, स्टडी विथ द्रौपदी मैम. आप अपना होमवर्क कंप्लीट करके इस ग्रुप में सेंड करेंगे, तभी जा कर के हम चेक कर सकते हैं. ओके, तो बच्चों, आज हम लोगों ने चैप्टर फर्स्ट साउंड ऑफ वॉवेल को कुछ मीनिंग को कंसेप्ट क्लियर किया. तो अब आपका होमवर्क है कि आप सभी इसको बार बार देखेंगे और लर्न करेंगे और व्हाट्सएप ग्रुप में अपना होमवर्क कंप्लीट करके सेंड करेंगे. ओके, थैंक यू.